وعباد الرحمن الذين يمشون على الأرض هونا وإذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلاما والذين يبيتون لربهم سجدا وقياما والذين يقولون ربنا اصرف عنا عذاب جهنم إن عذابها كان غراما وكان الله غفورا رحيما ظاہر سی بات ہے کہ مسلمان جس کو اللہ تعالی نے دنیا کے اندر لایا جس دن میری اور آپ کی پیدائش ہوئی اسی دن اسی وقت میں یقیناً کئی جانور ایسے ہوں گے جن کے ہاں بھی پیدائش ہوئی ہوگی, کئی ایسے یہود و نصارہ کے گھرانے ہوئے ہیں جہاں پہ ان کے ہاں بھی کسی بچے بچے کی پیدائش ہوئی ہے, اور اسی طرح دنیا کی جو ایسی مخلوقات ہیں ایسے جانور ہیں جن کا ہم تصور نہیں کر سکتے ان کے ہاں بھی ولادت ہوئی ہے. اللہ تبارک و تعالیٰ نے سب سے پہلے ہم سب پہ یہ کرم کیا کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں انسانوں میں پیدا فرمایا, اس پہ ہمارا کوئی اختیار نہیں تھا, یہ اللہ تعالیٰ کا کرم ہوا کہ اس نے ہم سب کو انسانوں کے ہاں پیدا فرمایا. پھر جس دن انسانوں کے ہاں پیدائش کا وقت آیا تو پوری دنیا کے انسانوں میں الہامی اور غیر الہامی مذاہب کی آپ فرشتوں کو اٹھا کر دیکھیں تو دنیا کے جتنے مذاہب ہیں ان کے ہاں بچوں کی پیدائش ہوئی ہے, تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے مجھے اور آپ سب کو مسلمان گھرانوں میں پیدا کیا اور دین اسلام سے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ہمیں سرفراز کیا. اس سے ایک قدم آگے پہلے جتنی امتیں گزری ہیں ان سے آپ کے خیر امم میں خیر امت بہترین امت حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی مبارک امت میں رہ گئی. اب اس امت میں پیدا فرمانے کے بعد اللہ تبارک و تعالیٰ نے آج تک ہمیں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کے دین پر رکھا, اس پر اللہ تعالیٰ کا جتنا بھی شکر ادا کیا جائے وہ یقیناً نہ, کہ کتنی بڑی بات ہے کہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں اپنے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم کی شریعت سے اس دین سے جوڑ کے رکھا ہے. اب دنیا میں اس وقت جتنے بھی مسلمان آباد ہیں ہر ایک بندے کی آخرت کے اعتبار سے یہ کوشش ہے کہ وہ اللہ کے ہاں محبوب بن جائے. دنیا کی مصروفیات, دنیا کے معاملات, غفلتیں انسان کی پریشانیاں اس کو دین سے دور کرتی ہیں, اس کو پریشان کرتی ہیں, سارے ایسے معاملات ہوتے ہیں, لیکن اس دنیا کی دل دل پہ پھنسنے کے باوجود, دنیا کی مصروفیات ہونے کے باوجود, کاروبار زندگی معاملات زندگی کرنے کے باوجود اللہ تبارک و تعالیٰ نے اپنے بندوں کی کچھ صفات بیان کی ہیں اور اوصاف حمیدہ کو بیان کرتے ہوئے اللہ تبارک و تعالیٰ نے ساتھ ساتھ ان کا ذکر ایسے انداز میں کیا ہے کہ سورہ مبارکہ سورہ فرقان کی آخری آیات مبارکات ہیں آپ کو اردو میں. اگر ہم لوگ عربی زبان کی اس فصاحت کو بلاغت کو سمجھتے ہوتے تو یقین کریں کہ جس وقت بندہ ترجمہ ڈاکٹر صاحب ماشاء اللہ تفصیل مطالعہ کرتے ہیں صاحب بیٹھے ہوئے ہیں, تو جب اگر بندے کو ترجمہ آتا ہو تو ان آیات مبارکات کی بندہ تلاوت کرے تو ایک عجیب سی کیفیت انسان کے اوپر قائم ہوتی ہے کہ اللہ تعالیٰ اپنے بندوں کو کس طرح مخاطب کر کے اور ان کی صفات کا ذکر کرتا ہے. تو ذکر کرتے ہوئے فرمایا وہ عباد الرحمن الذین یمشون علی الارض هونا واذا خاطبهم الجاهلون قالوا سلام. اب اس آیت مبارکہ میں سب سے پہلے بندوں وہ عباد الرحمن, اب سب سے پہلے ہم دنیا میں ویسے کہتے سب لوگ اللہ کے بندے ہیں, اللہ تعالیٰ کے بندے ہونے کے ناطے جو اللہ تعالیٰ نے دوسری شرائط بیان کی ہیں وہ ایک الگ موضوع ہے, لیکن یہاں پہ اللہ نے فرمایا وہ عباد الرحمن, رحمان کے بندے,
अब लफ्ज़ रहमान जो है वो अपने अंदर कितनी मोहब्बत और कशिश रखता है, उस तनाजर पे अगर बंदा गहराई में सोचे तो अल्लाह ताला एक मोहब्बत भरी निगाह अपने बंदों के ऊपर डालते हुए फरमाते हैं कि मेरे बंदे रहमान के बंदे वो हैं, यमशूना अलल अर्ध हौला, जब वो जमीन पर चलते हैं तो इंतहाई आयस्तगी के साथ, यानी यहां से इस चलने से मुराद तवाजो वाला चलना है, इंकिसारी वाला चलना है, आयसी वाला चलना है। दुनिया के अंदर बाज दफा इंसान अपनी बतदरीज हालत जो है उसको बदलता है, तो उसके साथ साथ बहुत सी चीजें उसके अंदर तब्दीलियां ले आती है। बसाओकात किसी चीज की तब्दीली इंतकारी होती है और बसाओकात किसी की तब्दीली जल्द हो जाती है। तो इंसान जो है वो अपना मिजाज, अपनी आदात, अतवार, तरीकाकार, रहन सहन, वो किसी चीज के, किसी ओहदे के, किसी पैसे के, किसी कारोबार के बढ़ने के साथ तब्दील न करे। अल्लाह का बंदा होने के नाते उसकी जो आदत है, उस पर जो चलना है, वो इंतहाई आजिज़ी वाला होना चाहिए। दूसरी जगह पे अल्लाह ताला इसके मुताबिक फरमाया वला तमशी फिल अर्ध मरहा, कि जमीन पर अकड़ कर नहीं चल रहा, कि ना तो तू जमीन को फाड़ सकता है और ना ही तू पहाड़ों की बुलंदी को छू सकता है। इसीलिए इंसान को जो सबसे पहली चीज अल्लाह ताला का जो खिताब रहमान के बंदे होने के नाते जो सबक दिया गया है वो ये है कि इंसान आजी को अपनी जिंदगी में ले आए, चाहे वो चलने की आजी हो, गुफ्तगू करने की आजी हो, रहन सहन की आजी हो, पहनावे की हो, मामलात तय करने की हो, किसी भी तर्ज की हो, उसमें जब नरमी होगी, उसमें आयस्तगी होगी, उसमें तवाजो होगा, उसमें आयसी होगी, तो ये अल्लाह ताला के जो रहमान होने की औसाफ में से पहली सिर्फ है, ये पहली सीढ़ी है। जब बंदा इसके पहली सीढ़ी पे कदम रख लेगा तो अल्लाह ताला बाकी उसके लिए रस्तों को आसान कर देगा। दूसरे बात में आप ये समझ सकते हैं कि अगर कोई बंदा अपने अंदर आयसी पैदा नहीं कर सकता तो वो कभी भी बुलंदी वाले मकाम में नहीं पहुंच सकता। आयसी जो है ये सबसे पहली सीढ़ी है कि अल्लाह का कुर्ब भी बंदा पा सके और अल्लाह की मखलूक की मोहब्बत को भी अपने आसपास देख सके और आखिरत की हमेशा की कामयाबी भी पा सके। तो उसके लिए जिस दरवाजे से जो निकलना है, हमने दाखिल होना है, वो दरवाजा है कि उसमें हमने अपनी सर को झुकाना और तवाज़ो आजिज़ी के साथ दाखिल। जब हम ये वाला काम कर लेंगे तो इसी मुनासिबत से रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकद्दस फरमान भी है, मन तवाज़ा लिल्लाह रफ़अहु अल्लाह, जिसने अल्लाह के लिए आजिज़ी करना सीख ली अल्लाह ताला उसको बुलंदियां दे। तो ये पहली सिर्फ, इसको हमने अपनी जिंदगी में पहले तो देखें, जब बंदा अल्लाह और उसके रसूल सल्लम की बात करता है, फिर कुरान पाक के दर्स की बात है, तो हम में से हर एक की ख्वाहिश है जब हमने कहा कि रहमान के बंदों के औसाफ क्या है, तो हम में ये दिली हो होनी चाहिए कि हम अल्लाह ताला के वो रहमान, जिसने कह के हमें कहा कि रहमान के बंदे हैं, तो हम उन बंदों के बनने वाली सिफात को अपनाने का अहद करें कि हमने रहमान के बंदों की जो औसाफ बयान हुए हैं उनमें से हम तक बसा कोशिश करके उन सिफात को अपने अंदर लाना है। तो ये आहत करके पहली सिर्फ ये हमने अपने सीनों पे आज लिख लेनी है कि वह इबाद और रहमान लदीन यमशून अलल अर्ध हौला, जमीन पे चलते हुए बसौकात इंसान अपनी मसरूफियत में होता है, तेज चलता है, किसी अपने मामले में किसी बुजुर्ग को धक्का दे रहा है, बसौकार वो अपने किसी ऐसी सोच में होता है
कि वो अल्लाह की किसी मखलूक को तकलीफ दे बैठता है। बस औकात दुनियावी कोई लालच, कोई दिखावा, कोई लिहाज के जहन में आती है, मेरे पास तो ये डिग्री है, मेरे पास ये ओहदा है, मेरे पास ये पैसा है, मैं इस जो मैं कर रहा हूं ये तो किसी के पास नहीं है, तो उसमें वो तब्दीली आ गई है, उस तब्दीली से माने हो जाए, उस इर्तिकाई तब्दीली को या अचानक आने वाली तब्दीली को अपने अंदर न लाए, बस ये जिंदगी का बदल सकता। जब हम इस अंदाज से अपनी जिंदगी को पहले सीढ़ी पर ले आएंगे तो अल्लाह तबारक व तआला हमें अपने इस मुकद्दस दीन को, अपने इस कुरान करीम को, हुज़ूर नबी सल्लम की शरीयत को लेने के लिए यकीन करें कि आसानी से हमें अल्लाह तबारक व तआला रास्ते पता कर दे। जब उनका आमना सामना जाहिल लोगों के साथ होता है तो वो उनको कालू सलाम, उन पर सलाम। अब यहां पे इसकी वजाहत थोड़ी मजीद वजाहत मांगती है, वइला फातहुमुल जाहिलून कालू सलामा को अगर आप खोल के वजाहत के साथ देखें उसकी कई पहलू खोल के सामने आते हैं। अब यहां पे सबसे पहले वो तमाम गैर मुस्लिम लोग जो दीन इस्लाम पर, हुजूर नबी सल्लम की शख्सियत पर, कुरान मुकद्दस पर, मुख्तलिफ ऐसी चीजों पर जो है वो बहस करते हैं, तंज करते हैं, लानतान करते हैं, तकलीफ पहुंचाने की कोशिश करते हैं, तो ऐसे लोगों से उलझना नहीं है, ऐसे लोगों के साथ झगड़ा नहीं करना, ऐसे लोगों के साथ बहस मुबैसे में, ऐसे गुस्से में, इस अंदाज में नहीं पढ़ना कि हम लोग अपने ही इम्तियाज को खत्म कर रहे हैं। इस पे अब तीन चार अहम चीजें जो हैं, नंबर एक, वला तसुबुल लदीन यदउन मिन दूनिल्लाह फयसुबुल्लाह, जो लोग अल्लाह की जात पर ईमान नहीं लाए तो रहमान के बंदे होने की सिफत ये नहीं है कि हम ऐसे लोगों के ऊपर लानता हैं, ऐसे लोगों को गाली गलौज देना शुरू करते हैं, ऐसे लोग, उसका नुकसान क्या होगा कि वो अपनी जहालत पन की होने की वजह से हमारे इलाकों, हमारे पैगंबर इस्लाम को, हमारी शरीयत को बुरा बना रहा होगा। आपको किसी बात का इल्म है, आप अल्लाह के दीन को, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की शरीयत को समझते हैं तो आप उसका जो हुक्म है उस पर किसी को लाने के लिए तलब रखते हैं कि ये जो हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का प्यारा अमल है ये मैं कर रहा हूं, ये मेरा मुसलमान भाई भी कर ले, ये मेरा चचेजाद भाई भी कर ले, ये मेरा रिश्तेदार भी कर ले, ये मेरा दोस्त भी कर ले, ये मेरे जानने वाला भी इस प्यारी सुन्नत पे आ गए, इस प्यारे तरीके पे आ गए, तो इस पर भी हमने ये ऐसा अमल या इस तरह का इजहार नहीं करना कि वो उसके लिए तकलीफ का बायस बने या उसको मजीद दूर कर दे। वल मौइज़त अल हसना वजादिलहुम बिल्लती ही अहसन, तो अल्लाह की तरफ बुलाना है, अल्लाह के दीन की तरफ लाना है, अल्लाह के रास्ते की तरफ उनकी रहनुमाई करनी है, तो ऐसे मामलात में भी उनको हिकमत और बसीरत के साथ, हिकमत और बसीरत के साथ उनको अल्लाह के दीन की तरफ लाना है, अल्लाह ताला की रहमान बंदों की औसाफ सिखाने में भी जब हम ये किरदार अदा करेंगे कि उनके साथ प्यार और मोहब्बत के साथ पेश आएंगे, सलाम से इब्तिदा होगी तो रास्ते खुलते जाएंगे। अहले जन्नत जहन्नमियों से सवाल करेगा कि तुम्हें कौन सी चीज जहन्नम में ले आई, तो उसमें वो चंद औसाफ में قالوا لما لكم من المسلمين ولم نكن نطعم المسكين وكنا نفوز مع الخائف, एक तो वो कहेंगे कि हम नमाज पढ़ने वाले नहीं, दूसरे ये कहेंगे कि हम गुरबा मसाकीन को खाना देते हैं, और तीसरी चीज पे कहेंगे वो कुन्ना नहूज वाल खारिजी, हम लव में फजूल चीजों में बहस करते हैं, सॉफ्टवेयर पे बहस नहीं करता, लेकिन दीन इस्लाम को कोई
छोटे से मसला हो या बड़ा मसला हो, हर शख्स के हाथ में फतवा होता है और फौरन अपने जहलाना अंदाज में दूसरे के ऊपर ठोक देता है। ये जो आपको नहीं पता इसका क्या कर सकता है, आपको नहीं पता ये गुनाह इस तरह का, तो प्यारे बंदे अल्लाह तबारक व तआला ने अपने रहमान बंदों की जो औसाफ बयान की है उनमें ये फरमाया, वइदा खातबहुम अलजाहिलून क़ालू सलामती की इब्तिदा जो है, हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक मर्तबा अपने सहाबा से फरमाया, अला अदुल्लुकुम अला शैइन इज़ा फ़अंतुहू, कहा सलाम को आपस में आम करो। कोई बंदा कितना ही किसी से मुतनफ़िर क्यों ना हो, कोई बंदा कितना ही किसी के लिए बहुत सुंदर रखता हो, कोई बंदा कितना ही किसी से अपनी गलत किस्म के अजायम क्यों ना रखता हो, लेकिन अल्लाह तबारक व तआला को यह दिया हुआ तोहफा जो अस्सलाम वालेकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू है, ये दुश्मन को भी दोस्त बनाता है, किसी भी तरीके से लानदान का शिकार बनाता है आपको, किसी भी तरीके से नुकसान देता है आप उस सब का जानते हुए भी अल्लाह की रजा के लिए उसकी जायराना हरकतों को बर्दाश्त कर रहे हैं, इसका नाम अखलाक इंसान है। आप देखिए की मुबारक जिंदगी, इसमें किसी भी जगह आपको ये चीज नहीं मिलेगी कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी तकलीफ देने वाले को उसके बराबर तकलीफ दी और फरमाया हो कि इस तरह के मैं कि किसी की गलत बात बर्दाश्त नहीं करता, ऐसे नहीं है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जिंदगी का जो है वो गुलदस्ता है, हयात यही है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने गालियों के बदले दुआएं दी, तकलीफों के बदले सब्र के जरिए, तो यही है। वइदा खातबहुम अलजाहिलून قالوا سلام, जहलाना अंदाज में जितने भी लोग आपके साथ जिस अंदाज से मर्जी है पेश आए, जिस अंदाज से मर्जी आए, जिस अंदाज से मर्जी है वो आपको तंग करने की कोशिश करे, तो आप हमेशा सलामती वाला रवैया रखिए। जब आप अल्लाह की तरफ से हुक्म समझ के ऐसे लोगों पर सलामती भेजते रहेंगे तो अल्लाह ताला आपकी सलामती की वजह से, अल्लाह ताला आपके इस अमल को इख्तियार करने की वजह से, बार बार सलामती भेजने की वजह से अल्लाह ताला को तौफीक अता फरमाएगा। तो ये मौजू जो है वो काफी मुफस्सल है, मेरे ख्याल में वक्त जो है वो थोड़ा कमजोर है हालात की उस मुनासबत से, थोड़ा अल्लाह ताला आपकी इन समातों को आओ और मेरा यहाँ आना अल्लाह ताला अपनी बारगाह में कबूल फरमाए और अल्लाह ताला हम सब की आफत से निजात का जरिया बनाए। वमा अलैना इल्लल बलाग।